हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अवनी ब्लॉग्स। आज हम करने जा रहे हैं कुछ होम रेमेडीज़ जिससे हम अपने बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम से बचा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे गोल्डन मिल्क प्रिपेयर करना है। ये मिल्क आपके बच्चे को बहुत ही फ़ायदा पहुँचाएगा। इससे आपके बच्चे का जो चेस्ट कंजेशन है उसमें रिलीफ मिलेगा, प्लस वो अच्छे से ब्रीथ कर पाएगा, सांस अच्छे से इजीली ले पाएगा। आपका बच्चा जितनी भी क्वांटिटी में दूध पी लेता है एक बार में उतना दूध ले लें और उसमें आप हाफ छोटा चम्मच या फिर पिंच भर हल्दी जो है उसे मिक्स करिए और उसको बॉईल कीजिए। आफ्टर दैट आपको गाय का घी लेना है, क्योंकि गाय का घी जो है ये भी बहुत फ़ायदा पहुंचाता है बच्चे को। उसको कफ रिलीज़ करने में बहुत अच्छा होता है ये। तो आप गाय का जो घी है वो उसमें डालिए दूध में, और आप जो है एक छोटा चम्मच या पिंच भर जो चीनी है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। इफ़ इन केस आपका बच्चा मीठा दूध ज़्यादा पसंद करता है तो आप इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं, और उसके बाद आप इसे बॉईल होने दें। ये आप अपने 1 साल से ऊपर बच्चे को ईज़िली दे सकते हैं। अब ये जो आपका हल्दी वाला दूध है ये आपका प्रिपेयर हो चुका है। इसे आप हल्का गर्म ही अपने बच्चे को पिलाएं। अब हम बात करते हैं अपने सेकंड होम रेमेडी की, जिसमें आपको पिंच भर हींग लेना है 1 चम्मच पे, और इसमें आपको पानी मिलाना है। अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो आप अपने ब्रेस्ट मिल्क इसमें ऐड कर सकते हैं पानी को रिप्लेस करके। इसमें पानी मिलाने के बाद आपको इसे 3 से 4 मिनट के लिए एक जगह पे छोड़ देना है। आफ्टर सम टाइम आपको इसे गर्म करना होगा। आप अपने गैस का फ्लेम ऑन करके इसको गर्म कर सकते हैं, और इसे आपको किसी चीज़ से मिक्स करते रहना होगा। अब आपको इसे उतार के इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, एंड आफ्टर दैट आपको एक पेपर लेना है जिसको गोल गोल आप राउंड शेप में काट लें। उसको राउंड शेप काट के उस पर थोड़ा सा ये पेस्ट लगा के आप अपने बच्चे के हेड के दोनों साइड में लगा सकते हैं। ये आपके बच्चे का जितना भी ठंड है या कफ है या कोल्ड है, उसको सर्दी जुकाम जो भी प्रॉब्लम है
वो सबको कहते हैं कि ये सारी चीज़ों को एब्ज़ॉर्ब कर लेता है और इससे जो आपका बच्चा है वो दोबारा से हेल्दी फ़ील करता है। क्योंकि जो हींग होता है ये ऑब्वियसली डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, ये प्लस ये थोड़ा-सा वार्म अप भी रखता है बच्चे को, तो ये कहीं न कहीं आपके बच्चे को जल्दी स्वस्थ करने में हेल्प करेगा।